तो इसके अंदर में ऐसी छोटी छोटी स्ट्रीट है। अंधेरा होने से काफ़ी डर जैसा फील भी होता है, कुछ दिखने का। यहाँ पूरा अंधेरा अंधेरा हो गया है। हाय, गुड इवनिंग। अभी हुमायूं टॉम में है। इसका इंफ्रा 1558 में हुआ है। हेलो, हाय, गुड इवनिंग। यहाँ पे वेरी नाइस लुक है और ऊपर में काफ़ी सारा ऐसा स्पेस है। सूरज डूब रहा है जो कि बहुत ही रेड कलर का दिख रहा और ज़बरदस्त नाइस प्रिटी। यहाँ पे इवनिंग का टाइम है और हल्की हल्की हवा बह रही है। ये देख सकते हैं यहाँ पर सनसेट हो रहा है, लगभग इवनिंग शाम ही होने जा रहा है। सनसेट है और ये सन है जो रेड कलर का हो गया है। इससे जो है दिल्ली का ताजमहल भी कहा जाता है। ये जो टॉम है, टॉम के चारों तरफ सराउंड में इतना ही स्पेस फ्रीली वॉक कर सकते हैं, आप एंजॉयमेंट कर सकते हैं। कंजस्टेड नहीं है। यहाँ खून दिख रहा है और हाफ कटा हुआ है और हाफ दिख रहा है। फॉरेन टूरिज्म आते हैं, वो यहाँ ना यहाँ जरूर आते हैं। फॉरेन
यहाँ अंधेरा होगा, कुछ लाइटिंग वगैरह यहाँ पे नहीं जलता है, क्योंकि यहाँ पे शाम को 6 o'clock पे बंद कर दिया जाता है। तो इसके अंदर में ऐसी छोटी छोटी स्ट्रीट है, और यहाँ इसके अंदर भी बहुत सारे कप वगैरह हैं। यहाँ पे साउंड ये टॉम है, तो यहाँ पर साउंड काफ़ी इको हो रहा है। ये पूरा चारों तरफ से पैक है, ये सब मकबरे बने हुए हैं। खिड़की से बाहर कुछ दिखने का, यहाँ पूरा अंधेरा हो गया है। के अंदर इतनी पतली गलियों के अंदर है, और अंदर में मकबरा बना हुआ है, जो कि काफ़ी गलियां में अंधेरा होने से काफ़ी डर जैसा फील भी होता है। यहाँ पर मैं फर्स्ट टाइम आया था और घूम के काफ़ी अच्छा लगा। तो यहाँ का पूरा ऑलमोस्ट मैंने घूम लिया है, और यहाँ से भी बैक टू वापस घर के लिए चलते हैं, क्योंकि अभी अंधेरा हो गया है और रात होने वाली है। वैसे रात मुझे छोटा लगता है।